कि हम लोगों को ना सीता की तरह प्रूव करना पड़ता है कि आई एम अ परफेक्ट. हर किसी को बताना पड़ता है कि आई एम अ परफेक्ट. सो मैंने लिखा था कि मेरे हालातों से मुझे आम मत समझना, मेरे हालातों से मुझे आम मत समझना. अंदाज़ा नहीं है तुम्हें मेरी कीमत का, अंदाज़ा नहीं है तुम्हें मेरी कीमत का, बहुत नाम है मेरा, बदनाम मत समझना. किसी रकीब के हाथों को थाम कर अपने नाम की मेहंदी लगा रहा है वो, किसी रकीब के हाथों को थाम कर अपने नाम की मेहंदी लगा रहा है वो. मुझे चढ़ाया था ख्वाबों में जिसने जोड़ा, मुझे चढ़ाया था ख्वाबों में जिसने जोड़ा, किसी और को दुल्हन बना रहा है वो. थैंक यू. आफल क्या होता है ना, जिस इंसान को छोड़कर जाना होता है वो इंसान आपको ये प्रूव कर देता है कि यू आर द रॉन्ग, क्योंकि उसे ये एहसास कराना होता है कि आई एम राइट, आप सारी तरह से गलत हैं. तो आई होप सो आप समझ पाएं, तेरे हक में मेरे हक में सिर्फ फ़र्क इतना है, तेरे हक में मेरे हक में फ़र्क सिर्फ इतना है कि तू जताए तो हक है और मैं जताऊँ तो शक है. तेरे हक में मेरे हक में फ़र्क सिर्फ इतना है. किसी की इबादत में भी कर सकते हैं, कलमा किसी की मौत के टाइम भी पढ़ा जाता है, ये इंडियंस मोमडन्स उसमें आता है ना. तो जब कोई छोड़ के जाता है ना तो आपसे इतना बुरा कह कर जाता है कि शायद आप उससे नफरत करना नहीं चाहते पर कर जाते हैं. ठीक है, बेनकाब सी मोहब्बत इतनी भी बेरुखी ना कर, ए बेनकाब सी मोहब्बत इतनी भी बेरुखी ना मत कर कि तू मेरे बगल से गुजरे और मैं तेरे नाम का कलमा पढ़ जाऊं. आई होप सो समझ में आया है. थैंक यू सो मच. सुन तेरी गलतियों को मैं तुझसे छुपाती रही, सुन तेरी गलतियों को मैं तुझसे छुपाती रही, फिर भी मैं तुझे टूट कर जाती रही. बेरहम बेदर्द तूने मुझे जख्म दिए हैं इस कदर कि मैं छुप छुप के तकियों में आंसू बहाती रही. सारी रात तेरी याद मुझे आती रही, सारी रात तेरी याद मुझे आती रही. थैंक यू सो मच. थैंक यू.